वेलकम टू फूड पकाओ। आज मैं आपके साथ चॉकलेट मक्के की रेसिपी शेयर करूंगी जो कि बहुत ही इजी और क्विकली रेडी हो जाता है। 1 मिनट रेसिपी है और ये माइक्रोवेव में कुक होगा। इसके लिए हमें जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो आप नोट कर लें। सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है 3 टेबल स्पून मैदा, जिसे मैंने छान लिया हुआ है। 3 टेबल स्पून हमें मिल्क चाहिए होगा। 2 टेबल स्पून हमें शुगर चाहिए होगी। 2 टेबल स्पून हमें कोको पाउडर चाहिए होगा। 2 टेबल स्पून कुकिंग ऑयल, कोई सा भी आप यूज़ कर सकते हैं। वनीला एसेंस चंद कतरे। हाफ़ टी स्पून हमें चाहिए होगा बेकिंग पाउडर और पिंच ऑफ सॉल्ट चाहिए होगा। ये तो थे इसके कुछ अज्जा। अब हम इसके मेथड की तरफ चलते हैं। सबसे पहले हम एक मग ले लेंगे जिसमें हमने अपना केक बेक करना है, और मग जो आप लेंगे वो माइक्रोवेव हीट प्रूफ होना चाहिए। उसके बाद उसके अंदर हम जो अपने ड्राई इंग्रेडिएंट्स है सबसे पहले हम वो ऐड करेंगे, जिसमें हमारा मैदा, कोको पाउडर, शुगर, सॉल्ट और बेकिंग पाउडर था। ये तमाम चीज़ें शामिल करने के बाद अब हम एक स्पून की मदद से, चाहे आप वुड स्पून ले लें चाहे आप रेगुलर स्पून ले लें, एक स्पून की मदद से अब हम इन तमाम इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, ताकि जो हमारे इंग्रेडिएंट्स हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाएं। जब हमारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स अच्छे तरह मिक्स हो जाएंगे तो उसके बाद हम इसके अंदर 3 टेबल स्पून मिल्क ऐड कर देंगे और 2 टेबल स्पून कुकिंग ऑयल जो था वो हम डाल देंगे। इसको डालने के बाद अब हम चम्मच की मदद से मज़ीद इसको मिक्स करेंगे, ताकि ये हमारा बैटर जो है वो अच्छे से मिक्स हो जाए और इसमें लम्स ना बने। एक बात का आपने ख्याल रखना है कि बैटर जो है आपका बहुत ज़्यादा रनी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं होना चाहिए। इसके बाद हम चंद कतरे वनीला एसेंस के इसमें डालेंगे और इसको फिर अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसको माइक्रोवेव में रख देंगे। माइक्रोवेव में मैंने इसे 1 मिनट लगाऊंगी बेक करने के लिए। आप अपने माइक्रोवेव के हिसाब से इसका टाइम चेक कर लीजिएगा। बास माइक्रोवेव में 130 मिनट लगते हैं, जिसमें ये केक बेक हो जाता है। जैसे आपका केक बेक हो जाएगा उसके बाद इसको थोड़ा सा कूल डाउन करके आप इसे किसी भी सॉस के साथ या चॉकलेट के साथ इसे ड्रेसिंग कर सकते हैं। मैंने इधर चॉकलेट सिरप के साथ इसकी ड्रेसिंग की है। ये देखें बहुत ही सॉफ्ट और मॉइस्ट जो है हमारा कप केक रेडी हुआ है। और आप भी अगर इन इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए केक बनाएंगे तो मुझे उम्मीद है कि आपका केक भी बहुत सॉफ्ट और मॉइस्ट तैयार होगा। और कप केक जो है वो बहुत इजी से तैयार हो जाता है, और इसको आप जब भी आपका दिल करे आप आसानी से चंद अज्जा के साथ इसको तैयार कर सकते हैं। और मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो उसको लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें, ताकि मज़ीद अच्छी वीडियोज़ आप तक पहुँच सकें।